नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर आशुतोष तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूं द सर्जिकल वेट पर। और आज के इस वीडियो में हम एक स्ट्रे पप्पी में ट्रोमेटिक इन्ग्वाइनल हर्निया के केस को देखेंगे, जिसको हमने सर्जिकली रिपेयर किया है। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें। सबसे पहले मैं आपको इस केस की हिस्ट्री बताऊंगा। ये पप्पी एक रोड एक्सीडेंट में इंजर्ड हुआ और उसके बाद ये शॉक में चला गया। कुछ सोशल वर्कर इसको हमारे पास लेके आए। सबसे पहले पप्पी को हमने मेडिकेशन देके स्टेबल किया और फिर इमरजेंसी सर्जरी परफॉर्म की। शुरुआत में इस केस में रिकवरी के चांसेस बहुत कम थे, लेकिन ये सर्जरी पूरी तरह सफल रही। आइए इस सर्जरी को देखते हैं।